ठीक है मिल गया ऑडियो चेक ओके okay. नहीं नहीं चालू कर रहा हूं बस दो मिनट चालू जाएगा नहीं आ गया भाई भाई किसकी उम्मीद शुरू उद्यान सरकारी 11 वां में पुनः एक दाम मालेगांव पुलिस स्टेशन से भेंट केना एक हजार बांग्लादेशी रोहिंग्या, यानी कतापत्ति ने खुटे पुरावे दिले तपत पत्र दिला, अनित्यांता जन्मा मालेगांव भारतार दालय अत्याच्छे जन्म, जन्म प्रमाण पत्र मिलवुले मिलवुना प्रयत्न केला तजब पुरावे देना आहे। काल रात्री माध्य मुख्यमंत्री देवेंद्र देवेंद्र फडणवीस जी चर्चा दाली

तीन हजार नौशे सत्त्यात्तर बंगलादेश रोहिंग्या जन्म प्रमाण पत्र अर्ज के संग्लादेश अभियान का पुढ़ा टप्प्या गुरुवार अकोला अमरावती दो चार हजार आठ से चार हजार आठ से रोहिंग्याने जन्म प्रमाणपत्र साठी अर्ज केले आहे त्या दोन्ही पोलीस स्टेशनला मी परवा माझी तक्रार करणार दुसरा एक विषय जो आहे घाटकोपर होल्डिंग या दुर्घटनेत आता त्यावेळीचे रेल्वे पोलीस आयुक्त कैसर खाली यांची लाचलुचवत लांट विरोधी खाद्यान्य एंटी करप्शन दूरों ने तौकचित शुरू के लिए है नित्त अकरार के खालीत ने इगो मीडिया भावेश भिंडे या ना घाटों होल्डिंग दर टेंडरी निगालना होता कॉन्ट्रैक्ट की मिलाला होता ये भ्रष्ट पद्धति नहीं दिला त्या दी परवानगे जेवडी होती अर्तेच भरपीठ त्याच्यामध्ये चौपट्ट होल्डिंग उभारण्यात आले तिथे दादर तिलक ब्रीद येथील पण बारा होल्डिंग तई इल्लीगल कॉन्ट्रॅक्ट दिला भावे बिंडेनी कैसर खलील परिवारा जे पार्टनर अर्शद अयूब यांना कोट्यावधी रुपये दिले जे त्यांनी

कि मालेगांव की गोष्ट कराई थी तो तीन हजार नौशे सत्त्यात्तर पैकी शंबर लोक नहीं है पत्ता का पत्ता नहीं है कि पाकिस्तानी आसू सकत आई एस आई एस मुस्लिम टेरर ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित आसू सकत एक महाराष्ट्र दोन लाख चौदह हजार लोकानी अर्ज के हा देशा सुरक्षित प्रश्न है महाराष्ट्र के 105 रात हजार ते पार मुख्यमंत्री जी ने आग्रह किया है कि एंटी टेररिज्म वार एटीएस ला या तवागी होल्डिंग संबंधात आपण बघितले पहिले होल्डिंग लावणारा अधिक जो मालक आहे तो जेल मध्ये गेला आहे त्याचे पार्टनर गेले आता महापालिका अधिकाऱ्याती तो चौकशी सुरू आहे आता नंबर आहे तत्कालिन पोलीस आयुक्त कइतर खालील वला विस्वाता आहे की तगडे पुरावे बघितल्यानंतर कइतर खालीला ही तात्तावरी कारवाई होणार

मी आपल्याला परत एकदा सांगतो की कधीही पत्रकारांनी दुसऱ्या दिवशी त्यांना विचारलं आहे का की तुम्ही जे जे स्टंट केले त्या एखादही काही का खरं निघाला की त्याचा पाठपुरावा केला का हे त्यांना मीडिया एटेंटसाठी वक्तव्य करतात त्यांच्याकडे फार लक्ष द्यायची गरज नाहीये बांग्लादेशी रोहिंग्या जिनके खिलाफ अब मालेगांव पुलिस स्टेशन ने गुना दाखिल किए एफ आई आर दर्ज किए तीन बांग्लादेशी रोहिंग्या जिनके खिलाफ अब मालेगांव पुलिस स्टेशन ने गुना दाखिल किया एफ आई आर दर्ज किए तीन लोगों को तो गिरफ्तार मैं कल वापस जाने वाला हूं। और उन्हें ऐसे एक हजार बांग्लादेशी रोहिंग्या के जिन्होंने जन्म प्रमाण पत्र हिंदुस्तान में मालेगांव में हुआ ऐसी अर्जी की ये कैसे इन्होंने बोगस डॉक्यूमेंट दिए है गलत शपथ पत्र किया है इसके प्रूफ मैं मालेगांव पुलिस स्टेशन में दूंगा मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी से कल रात को मेरी विस्तृत बातचीत हुई है उन्होंने मान्य किया है कि यह सब बांग्लादेशियों के खिलाफ कार्रवाई होगी सबको वापस बांग्लादेश भेजा जाएगा कैसर खाली जो घाटकोवर होल्डिंग दुर्घटना में इतने लोग मारे गए उस होल्डिंग को एक्चुअली परमिशन ही नहीं थी कैसर खलीद ने डायरेक्ट को वो होल्डिंग दिया। दादर के बारा होल्डिंग दिए होल्डिंग की अड़तीस फीट वो लगाई गई चार गुना और कैसर खालिद के जो पार्टनर है अर्जद अयूब, उसके उसको भावेश भिंडे इवो मीडिया ने जो रिश्वत दी वो पैसा कैसर खालिद की पत्नी के कंपनी में आया है इन सब का अब कैसर खालिद के पास महाराष्ट्र पुलिस एंटी करप्शन ब्यूरो ने हिसाब मांगा है उनको समन्स किया गया है मैं भी परसों एंटी करप्शन ब्यूरो में जाने वाला हूँ कैसर खालिद के खिलाफ के ये सब डॉक्यूमेंट वहाँ दूंगा तो कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट आने आये जिसमें एक हफ्ते पहले नोटिस दिया था बीबीसी ने मना किया गया था

मैं आपको बताता हूँ ये मेरा हुक्म है आप दो भावे बिंडो को परमिशन तो इस हिसाब तो चुकाना होगा इको तो मीडिया के पीछे कौन अभी भावेश और ये पार्टनर है कैसर खालिद अब भावेदिंडे पैसे दे रहा था अर्शद युग को जो पैसे कैसर खालिद की पत्नी के खाते में जमा करता था उनकी कंपनी के खाते में डिपोजिट करता था

अपनी पत्रकार वार्ता को एक इवेंट बना के स्टंट कभी भी आपने देखा उन्होंने किया और टंड दूसरे दिन भूल जाते हैं तो यह भी ऐसा ही मीडिया पब्लिसिटी अटेंशन के लिए रोज नया नया विधान स्टंट करना हम अभी उनके ऊपर ध्यान देने वाले उसको थे उसको दुर्लक्ष कर दिया सब पहले समिति भ्रष्टाचार तो विरोधी नहीं है, मैंने कहा में अगर आए तो आप टचमन को इग्नोर करना चाहिए हम भी उनको इग्नोर करते हैं तो कब तक तो लगता है कोई तो नहीं भ्रष्टाचार होने जाएंगे जाएं। पर आज तक उन्होंने गए तक दिन में जो स्टेटमेंट के उसमें दे देखो ना एक भी अभी उनको गंभीरता से लेने की जरूरत नहीं है